यहाँ अचानक से इस आईने में से एक लड़की निकल आती है और ये सब देख ये लोग डर जाते हैं और फिर ये लड़का इस लड़की पर वार करता है तो ये लड़की वार को रोककर इसको अपने जादू से पीछे कर देती है और बोलती है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। तो ये सब लोग यहाँ बैठकर बोलते हैं कि अगर तुम हमारी मदद कर दोगी तो तुम्हारा बहुत बड़ा उपकार होगा। फिर ये लड़की अपनी शक्तियों को आसमान की ओर करती है तो कुछ नहीं होता। फिर ये लड़का आकर बोलता है कि ये छोटी सी लड़की क्या करेगी। फिर ये लड़की अपनी शक्तियों को दूसरी बार आसमान की ओर करती है तो बारिश होने लगती है और फिर ये सब लोग खुश हो जाते हैं और फिर ये लड़की आईने में वापस चली जाती है। और आगे देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।